Good morning, students. In my previous video, I have already discussed about the human respiratory system. Now today, I am going to discuss the internal structure of kidney. आप यहाँ देख रहे हैं, this is the structure of kidney and this is the longitudinal section of kidney. When we cut a longitudinal section of kidney, this is the internal structure of kidney. Actually, kidney is covered by a membrane. That membrane is called capsule. Now, there are two distinct regions present in the kidney. One is called cortex, other is medulla. Inside the medulla, there is a cavity. That cavity is called pelvis. Medulla and cortex is attached with a artery and vein. These are artery, this is artery, this is vein. Now, actually, kidney is made up of, each kidney is made up of 1 million nephrons. It is made up of 1 million nephrons. So, nephron is the unit of kidney. Actually, this is the unit of kidney. All the functions takes place inside the nephron. So today I am going to discuss the structure and function of nephron. This is the structure of nephron. Nephron is a convoluted tubular structure. This is a cup shaped structure. This cup shaped structure is called Bowman's capsule. And inside the Bowman's capsule, there is a coiled tubular structure. That coiled tubular structure is called glomerulus. One end of the glomerulus is attached with the artery and other attached with the vein. So this is called efferent artery and this is called efferent artery. And Bowman's capsule के नीचे काफी वाइड ट्यूब्यूल्स होता है. दैट ट्यूब्यूल्स इज नोन एज प्रॉक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल. सो दिस इज कॉल्ड प्रॉक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल्स. नाउ यहां से फिर एक यू शेप ट्यूब्यूल शुरू होता है. एट द एंड ऑफ द प्रॉक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल्स यू शेप ट्यूब्यूल्स यहां से शुरू होता है. इसको कहते हैं, दिस ट्यूब्यूल्स इज नोन एज loop of Henle. This tubule known as loop of Henle. This is the U shaped tubules. Now, other convoluted tubules are also attached with the other ends of loop of Henle. This is called distal convoluted tubules. Distal convoluted tubules. Distal convoluted tubules attach with the another tubule. That tubule is known as collecting tubules. This tubule is known as collecting tubules. Collecting tubules opens into the pelvis. यहाँ पर आकर ये खुलता है. ये जो collecting tubules है वो यहाँ पर खुलता है. यानी कि this part is present in cortical region, in renal cortex of kidney. ये जो part है वो kidney के renal cortex में present है. और यहाँ से जो नीचे का पार्ट है, दिस यानी लूप ऑफ हेनले इज प्रेजेंट मेडुला ऑफ किडनी. सो कॉर्टेक्स इज डार्कर इन कलर एंड मेडुला इज लाइटर इन कलर. दो पार्ट इसका जो है, ये डार्कर पार्ट है, ये लाइटर पार्ट है. इसको कहते हैं कॉर्टेक्स. कॉर्टेक्स में ये सारे पार्ट है, ये पार्ट मेडुला. अब हम लोग बात करेंगे फंक्शन. ये तो स्ट्रक्चर हो गया. नाउ वी टॉक अबाउट द फंक्शन ऑफ किडनी. एक्चुअली किडनी फिल्टर्स आवर ब्लड. इट रिमूव द नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल्स फ्रॉम द ब्लड. हाउ डज इट वर्क? व्हाट आर द वर्किंग मैकेनिज्म ऑफ किडनी? जैसा कि आप देख रहे हैं फिगर में, कि एफरेंट आर्टरी हमारे रीनल आर्टरी से जुड़ा हुआ है. एफरेंट आर्टरियोल्स इज अटैच्ड विद द रीनल आर्टरी. दिस इज कॉल्ड द रीनल आर्टरी. इससे जुड़ा हुआ है. रीनल आर्टरी से ब्लड
इसके अंदर इंटर करता है, ग्लोमेरुलस के अंदर इंटर करता है। अब ये पूरा जो फंक्शन है, वर्किंग मैकेनिज्म, वो तीन स्टेज में डिवाइडेड है। पहला स्टेज कहलाता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, द फर्स्ट स्टेज ऑफ दिस फंक्शन इज नोन एज अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। सेकेंड स्टेज इज कॉल्ड सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन एंड थर्ड स्टेज इज कॉल्ड ट्यूबुलर सिक्रेशन। थर्ड स्टेज इज कॉल्ड ट्यूबुलर सिक्रेशन, दिस अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन एंड ट्यूबुलर सिक्रेशन। एक बार एक एक करके हम इस पर डिस्कस करेंगे। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, तो जैसे ही ब्लड ग्लोमेरुलस में इसमें वुमेंस कैप्सूल के अंदर ग्लोमेरुलस में आता है, तो ये जो है पूरी तरह से सारे इम्प्यूरिटीज को, ब्लड में जितने भी इम्प्यूरिटीज है सबको फिल्टर कर लेता है, सबको एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए इसको कहते हैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। इवन एब्जॉर्ब ग्लूकोज, वाटर एंड एमिनो एसिड, एवरीथिंग, सॉल्ट, सबको एब्जॉर्ब करता है। और यहाँ से जो एब्जॉर्ब होता है वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है। जब धीरे धीरे आगे बढ़ता है इस ट्यूब्यूल से, तो इस बढ़ता है, इसको कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, यानी कि फिल्ट्रेशन के बाद जो छनता है, छन करके आता है, उसको कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट जैसे जैसे आगे बढ़ता है, यहाँ से आगे बढ़ता है, आगे बढ़ते हुए कलेक्टिव ट्यूब्यूल्स में आता है, कलेक्टिव ट्यूब्यूल से पेल्विस में आता है, पेल्विस से जाकर यूरेटर के थ्रू यूरिनरी ब्लैडर में जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि सेकेंड फंक्शन आता है, दैट इज कॉल्ड सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। सेकेंड फंक्शन काम करता है, दैट इज कॉल्ड सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। अब इसके जैसा ही फिल्ट्रेट इससे पास करता है, तो ये जो आपका डिफरेंट आर्टियोल है, डिफरेंट आर्टियोल ये पूरी तरह से प्रॉक्सिमल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल, डिस्टल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल और लूप ऑफ हेनले, इस सबको क्वाइल किए रहता है, इंटरविंग किए रहता है। और इसके जाने के क्रम में यहाँ पर रीएब्जॉर्ब होता है यूजफुल मटेरियल्स का, जैसे ग्लूकोज, एमिनो एसिड, रिक्वायर्ड अमाउंट में यूजफुल मटेरियल्स का, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन होता है, इसलिए इसको कहते हैं सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। यहाँ पर एनर्जी कंज्यूम होता है, एनर्जी खर्च होती है, एनर्जी खर्च होने के साथ साथ यानी कि और कहीं कहीं पर वाटर का रीअब्जॉर्प्शन सिंपली ऑस्मोसिस मेथड से भी होता है। तो रीअब्जॉर्प्शन, इसलिए यहाँ पर टर्म दिया गया रीअब्जॉर्प्शन, यूजफुल मटेरियल को रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। अगर देखा जाता है, अगर 180 लीटर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है, 180 लीटर, तो रीअब्जॉर्प्शन के बाद यूरिन जो है 1-2 लीटर के लगभग ही बच पाता है। यानी कि ह्यूमन बॉडी जो है दिन भर में 1-2 लीटर ही यूरिन स्किप करता है, जबकि 180 लीटर यूरिन वो यहाँ पर फिल्ट्रेट प्रोड्यूस होता है। तो इस तरह से रीअब्जॉर्प्शन के द्वारा वाटर को भी रीअब्जॉर्ब करता है। तो जब वाटर को रिक्वायर अमाउंट ऑफ वाटर को रीअब्जॉर्ब करता है, तो इस उससे क्या होता है कि हमारे बॉडी के अंदर वाटर को मेंटेन किया जाता है, वाटर बैलेंस को मेंटेन किया जाता है। तो वाटर बैलेंस को जो मेंटेन किया जाता है, इस प्रोसेस को कहते हैं ऑस्मोरेगुलेशन। इट मींस मेंटेनेंस ऑफ वाटर बैलेंस इनसाइड आवर बॉडी इज कॉल्ड ऑस्मोरेगुलेशन। ये ऑस्मोरेगुलेशन का काम एक किडनी करता है। उसके बाद थर्ड स्टेज जो है हमारे फंक्शन का, ट्यूबुलर सिक्रेशन। ये काम होते हैं डिस्टल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल में। इसमें क्या होता है, जब ब्लड इसमें आता है, तो ब्लड से ये कुछ नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल लाइक 89 पोटेशियम आयन्स एंड अदर्स मटेरियल्स, 89 एंड पोटेशियम आयन इसको फिर से ब्लड में से रिमूव करके फिल्ट्रेट में, यानी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में ऐड कर देता है। तो इस तरह से जब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आकर के ऐड कर देता है, इसको कहते हैं ट्यूबुलर सिक्रीशन। इस तरह से जो रिमेनिंग फिल्ट्रेट बचता है, वो इस पेल्विस में आकर गिरता है, और यहाँ से सीधे यूरेटर के द्वारा यूरिनरी ब्लैडर में जाकर जमा हो जाता है, जिसको कि हम लोग यूरिन कहते हैं। और यही यूरिन टाइम टू टाइम हम लोग अपने बॉडी से रिमूव करते हैं, पास करते हैं। तो ये था फंक्शन
structure and function of kidney. Thank you. Have a nice day.